हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ पावर बटन और वॉल्यूम बटन के दो हिडन सीक्रेट ट्रिक के बारे में, जो कि आपके लिए और सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है और ये आपके पैसे भी बचा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कई बार क्या होता है दोस्तों कि हमें जब भी आवाज़ को घटाना बढ़ाना होता है तो लगातार हम जो है पूरे साल भर तक हम कितना बार पता नहीं पावर और वॉल्यूम बटन का इस्तेमाल करते हैं। अब लगातार यूज करेंगे भाई तो खराब तो होगा ही ना। तो लेकिन क्या आपको पता है कि आपके फोन में कंपनी वाले ने कुछ ऐसे हिडन सेटिंग दिए हुए हैं जिसकी मदद से अगर अपने फोन में आप एक्टिवेट कर लेते हो तो जो काम आप वॉल्यूम अप और वॉल्यूम बटन से काम करते हो आवाज घटाने और बढ़ाने का, और जो काम आप पावर बटन से स्विच ऑफ फोन को ऑफ करने का या स्क्रीन लॉक करने का काम करते हो, वो चीज आप उस सेटिंग की मदद से और अपने स्क्रीन पर ही कर पाओगे, जिसकी वजह से ये होगा कि आपको इसको इस्तेमाल ही नहीं करना पड़ेगा और ये खराब ही नहीं होगा। तो आइए इस वीडियो में पूरा डिटेल में जानते हैं। आप सब एंड तक बने रहिएगा, काफी यूजफुल है और दोस्तों के पास शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं पहले ट्रिक की ओर। हमारे फोन पर दोस्तों ये दिख रहा है हरा सा बटन, ये जो ऊपर नीचे हम जो कर पा रहे हैं, इसका जानते हो कितना अच्छा यूज है, मैं आपको बताता हूँ। इस पर जैसे मैं क्लिक करूंगा, वाह देखिए कितना कमाल का ये सेटिंग खुला है। यहाँ पर कितने हिडन सेटिंग दिए हुए हैं। हम वॉल्यूम बटन का इस्तेमाल करते हैं ना, बार बार आप कोई मूवी देख रहे हो, ये गाना सुन रहे हो तो उसको घटाने के लिए, तो दिन भर में हम हजारों बार फोन को अंदर बाहर करते रहते हैं और वॉल्यूम को घटाते बढ़ाते रहते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, ये सेटिंग एक्टिवेट कर ले हुए ना, तो इसको बार बार वॉल्यूम बटन को दबाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। आप क्या करोगे, इस पर क्लिक किए, यहाँ से आप खुद ही आवाज को घटा पाओगे और बढ़ा पाओगे। वॉल्यूम अप से बढ़ाओगे और वॉल्यूम डाउन से घट जाएगा, है ना। तो आप बताइए, यहीं से जब हम घटा पाएंगे तो इसका इस्तेमाल करने की हमें जरूरत है, और जब इस्तेमाल ना करेंगे तो हमारा वॉल्यूम बटन कभी भी खराब होगा। आप ही बताइए। और दूसरा उपाय, हम बार बार जो है ना स्क्रीन को लॉक करने के लिए या स्विच ऑफ करने के लिए फोन को हम पावर बटन का इस्तेमाल करते हैं ना, मतलब इसको दबा के रखें तो हमारा फोन स्विच ऑफ भी हो जाता है, मतलब बहुत कुछ होता है। अब बताइए, इसमें देखिए क्या क्या सेटिंग दिया हुआ है। स्क्रीन लॉक पर क्लिक करोगे तो आपका स्क्रीन लॉक हो गया, फिर इस पर क्लिक करोगे तो ये ऑन हो गया। तो बताइए, अब लॉक भी हो गया तो हम इसको क्लिक करने का जरूरत पड़ेगा? बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। और बड़ा स्विच ऑफ की बात, तो यहाँ पर पावर बटन पर जैसे ही जाओगे तो यहाँ पर देखिए पावर ऑफ का भी ऑप्शन दिया हुआ है और रीस्टार्ट का भी ऑप्शन दिया हुआ है। मतलब जो भी काम आपका पावर वॉल्यूम बटन से होता है वो सारे सेटिंग यहाँ पर दिए हुए हैं ना, सारे चीज। स्क्रीनशॉट भी लेने के लिए कई बार लोग जो है पावर बटन और वॉल्यूम बटन का इस्तेमाल करते हैं, दोनों को दबा कर स्क्रीनशॉट लेते हैं। तो बताइए, यहाँ पर ये सारे सेटिंग एक बार एक्टिवेट कर लेते हो तो जरूरत पड़ेगा आपको बार बार यहाँ पर दबाने का, और जब नहीं दबाओगे तो आपका खराब होगा बटन। आप ही बताइए। तो आप बात रहा कि ये सेटिंग एक्टिवेट आप अपने फोन में कैसे कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल कर पाइएगा। तो आइए जानते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने फोन की सेटिंग में आ जाना है ना, यही जो आपके फोन में होता है सेटिंग में आइए। उसके बाद नीचे की साइड स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन, देख लीजिए ना, इस पर क्लिक कीजिए, फिर एक्सेसिबिलिटी में आइए। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिए और ये जो शॉर्टकट का ऑप्शन है इससे ये बंद रहेगा, इसे आप चालू करके ओके कर दीजिए, यहाँ पर है ना, ये एक्टिवेट हो जाएगा आपके फोन में। चलिए बढ़ते हैं आप दूसरे सेटिंग की ओर। ये भी बहुत ही ज्यादा कमाल का है और ये पावर बटन रिलेटेड है, पावर बटन से रिलेटेड। आपको स्क्रीन पर ना थोड़ा देर प्रेस करना है, उसके बाद यहाँ नीचे की साइड इधर स्क्रॉल करना है, मोर पर जाना है ना। आपको मोर पर जैसे जाइएगा, यहाँ पर आपको दो सेटिंग मिलेंगे, एक लेआउट और ये डबल टैप टू लॉक। ये दोनों सेटिंग को ना बंद होगा, इसे आपको चालू कर देना। चालू कर दोगे तो फिर क्या होगा बताता हूँ आपको। बार बार पावर बटन को दबाने के बाद ये ऑन ऑफ होता है ना, ऑफ हो गया, लॉक हो गया और ऑन भी इस तरीके से हुआ, तो इसका झंझट ही खत्म। आप करना क्या है, आप वो सेटिंग ऑन करने के बाद जैसे ही 2 बार टैप कीजिएगा आपका फोन लॉक हो जाएगा, जैसे 2 बार टैप कीजिएगा ऑन हो जाएगा। मतलब ये दोनों सेटिंग जैसे ही ऑन कर लेते हो तो जिंदगी में कभी भी आपको बताइए इसका इस्तेमाल करने का जरूरत पड़ेगा, पावर बटन और वॉल्यूम बटन का। और जब इस्तेमाल ही नहीं कीजिएगा तो ये खराब होगा, फोन भी खराब हो जाएगा, फिर भी ये खराब नहीं होगा, है ना। मतलब मैं कोई फेक नहीं, बिल्कुल सच और जो भी है वो बताया हूँ। तो बाकी बताइए, ये दोनों ट्रिक आप सभी को कैसा लगा? क्या आपने फोन में कोई भी सेटिंग आपका ये एक्टिवेट है? बताइए। अगर पसंद आया तो आप सब वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के पास, और चैनल को आप सब जो है सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी मैं मिलता हूँ किसी और अच्छी इंटरेस्टिंग सेटिंग और वीडियो के साथ। थैंक यू, बाय।